हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी होस्ट स्मिता। वेलकम टू काली मिर्च। दोस्तों, बारिश का सीजन जैसे ही शुरू हो जाए घर के बड़े चिंतित होने लगते हैं। बेटा बाहर का मत खाओ, तला हुआ मत खाओ, मसाला कम करो। बट क्या करें, बारिश का सीजन है ही इतना मजेदार कि हमें तले हुए और मसालेदार खाने की क्रेविंग होने लगती है। अब बाहर का खाना तो हम अवॉइड कर ही सकते हैं, बट अगर ये मजेदार और चटपटा खाना घर में बनाया जाए तब तो किसी को प्रॉब्लम नहीं हो सकती ना। दोस्तों, आज हम बना रहे हैं स्पाइसी पुलाव। कैसे? माइक्रोवेव में। स्पाइसी पुलाव हम बना रहे हैं 2 से 3 लोगों के लिए। इसके लिए हम लेंगे 1 कप लॉन्ग ग्रेन बासमती चावल। चावल को हम 15 मिनट तक पानी में सोक करके रखेंगे। 15 मिनट के बाद हम पानी ड्रेन कर लेंगे। आधा कप फ्रेश या फ्रोजन मटर, आधा कप कटा हुआ गाजर। गाजर की जगह आप अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि आलू या फिर फ्रेंच बीन्स। 2 टेबलस्पून विस्क दही, 6 बेडगी मिर्च जिन्हें हम गर्म पानी में 10 मिनट तक सोक करके रखेंगे। बेडगी मिर्च से पुलाव को अच्छा लाल रंग आएगा। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप कोई भी तीखी मिर्च इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 5 से 6 लहसुन की कलियां, 2 टीस्पून भुने हुए जीरे का पाउडर, 2 टीस्पून धनिया पाउडर, 2 टेबलस्पून घी और स्वादानुसार नमक। सबसे पहले हम मसाले का पेस्ट बनाएंगे। इसके लिए एक ग्राइंडर के जार में हम डालेंगे सोक की हुई मिर्च, लहसुन, अदरक, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और इन सब की हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर फाइन और थिक पेस्ट बनाएंगे। ये हमारे मसाले का पेस्ट तैयार है। आप देख सकते हैं मैंने इसे कितना फाइन और थिक पिसा है। अब हम एक माइक्रोवेव सेफ बोल में घी डालेंगे और इसमें मिलाएंगे मसाले का पेस्ट। इन दोनों को हम माइक्रोवेव में 1 मिनट तक रखेंगे। हम माइक्रो मोड सिलेक्ट करेंगे। पावर सेट हो गई है 900 वैट। डायल से हम टाइम सेट करेंगे 1 मिनट। स्टार्ट कर देते हैं। ये मसाला हमारा भून के तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे वेजिटेबल्स, यानी कि मटर, गाजर, दही, स्वादानुसार नमक और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सब्जियों को मसाले में अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने इसे वापस माइक्रोवेव में रख दिया है। अभी हम इसे माइक्रोवेव में 1.5 मिनट तक रखेंगे। अभी हम सब्जियों में राइस डाल देंगे। और 2.5 कप पानी। और अच्छे से मिला लेंगे। पुलाव का टोटल कुकिंग टाइम है 12 मिनट। मैंने इसे माइक्रोवेव में अभी अनकवर्ड रखा है और बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। 4 मिनट के बाद हम राइस को अच्छे से स्टर कर लेंगे और ढक के वापस माइक्रोवेव में पकाएंगे। चावल को मैंने ढक के 5 मिनट तक पकाया। चावल लगभग पक चुका है। अभी हम इसे माइक्रोवेव में अनकवर्ड लास्ट 3 मिनट तक पकाएंगे ताकि ये एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। दोस्तों, सिर्फ 12 मिनट में हमारा स्पाइसी पुलाव तैयार हो गया। आइए अभी इसे सर्व कर लेते हैं। दोस्तों, ये पुलाव अपने आप में एक होल मील है। एक अच्छा सा रायता बना लीजिए इसके साथ और बारिश का मज़ा लीजिए।
आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें जरूर बताइए kalimirchbysmita.com पर। टिल देन कीप वॉचिंग, एंजॉय कुकिंग, बाय बाय।